अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। तो सब अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय करेंगे। तो आज फिर से मेरा भाई मैं लेकर आया हूँ अपने कॉकटेल्स को फ्लाइंग के लिए। तो माशाल्लाह से पिछले लास्ट टाइम तो इन्होंने मुझे अच्छा इतना ज़्यादा रिस्पांस नहीं दिया वीडियो था, बना लेकिन इस बार इंशाल्लाह उम्मीद है इनके ऊपर कि ये फुल रिस्पांस देंगे। अभी मैं इन्हें छुपा लूँ यार, जो कौवे हैं ऊपर ही मंडला रहे हैं, ये ना कहीं अटैक कर दें इनके ऊपर। तो कोई बात नहीं, चलो जी छोड़ते हैं इंशाल्लाह। और अभी तक जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दें। और जनाब चलते हैं, छोड़ते हैं हम अपने पैरट्स को फ्लाइंग के लिए। दूसरे एक और निकल गया। आजा आजा ऑन जी बना। काफी अगे चला गया। जूम कर जूम फुल आ गई आ गई आ गई आओ आ गई। वो इधर है, मैं उधर बना रहा। तू भी पागल हो। ये बाबा काफी बड़ा रोल है भाई। खराब हो गया ढूंढ मेरा क्या लाइक शेयर करे चाहे मैं अभी ये वीडियो में लगाऊंगा। अब मेरे दोस्त तो काम अभी लाके किधर गया। हाँ काफी बड़ा रोल। तो माशाल्लाह से जनाब देख लिया आपने कितना बड़ा और कितना अच्छा रिस्पांस, कितना बड़ा राउंड लगाया। अब इसकी कंडीशन चेक कर लें। और इसने बहुत ज़्यादा बड़ा राउंड। हाँ, ये मेरा जनाब मस्त मेरे हीरोज़ हैं माशाल्लाह से, मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पांस देते हैं। और मेरा भाई, अभी तक जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरी हर रोज ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक डेली बेस पे पहुंच सके। और चलते हैं जनाब, हम छोड़ते हैं अपने दूसरे हीरोज को। और आपने इसका रिस्पांस चेक किया कितनी दूर चला गया था, लेकिन कोई बात नहीं, इंशाल्लाह से आ गया वापस। और मैं अब छोड़ने लगा हूँ अपने दूसरे कॉकटेल्स को, दूसरे दोनों को भी। तो जनाब एक तो निकल गया, दूसरे को भी इसके साथ ही छोड़ते हैं। इधर तेरा मगर वेक मगर जूम कर जूम कर जूम कर जूम कर फिर निकलता अब कहाँ मजा लग गया दी चौदह बच्चे ओ किधर गए। दूसरा किधर है? दूसरा किधर रह गया। केड़े तो बैठा तो माशाल्लाह से मेरे भाई आपने रिस्पांस चेक कर लिया,
इसका कितना अच्छा रिस्पांस। लेकिन जो इसके साथ वाला वो सामने दरख्त पे बैठ गया। अब चलते हैं हम जनाब उसे रिकवर करने के लिए। वो जनाब वो सामने वाले पे बैठ गया। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आई थे बैठा हूँ उतार दे में और बीच उधार बाकी एंजी कर दे गाली ना पिछली बात की भी यार वीडियो ले आ रही है। मैं एक गलत मैं अपना बच्चे बड़े के लाया फोन है ने ते तू सी कह रहे आगे ने ना या चाचे या मामे या प्यो ये बच्चियां नु ना बाहर निकलने दिया करो। और आप कुछ कहना चाहते हैं? और मैं लगे ये तो देख रही हो भी नहीं तो मेरा भाई इसके ऊपर बैठा है, लेकिन अभी तक जो है नजर नहीं आ रहा। तलाश करते हैं जनाब उसको भी। अस्सलाम वालेकुम। मेरा भाई अरे देखो सलाम हो अस्सलाम वालेकुम। आ बैठा है तुरमल किधर है? आ की है वो किधर सामने ओए किधर आ की है आ बैठा है अन्नी दा मैं कर मेरी आस मेरा भाई मैं आपको दिखाता हूँ, शायद ये बैठा है जनाब। आपको नजर आ रहा होगा मेरे ख्याल से कि ये बैठा हुआ है जनाब। अब इसे रिकवर करने के लिए इस दरख्त के ऊपर ही चढ़ना पड़ेगा। कोई बात नहीं, रिकवर कर लेते हैं। तो जनाब मेरा भाई अब मैं जाने लगा हूँ इसके ऊपर और अपने पैरट को रिकवर करता हूँ। अब बहुत सारा लाई आंडे बहुत में आता है। अरे यार कार मेरे लिए कामा दा न छरना नहीं ओ भाई ठीक है दोस्तों पकड़ी गया तो ये रहा जनाब हमारा हीरो। एक मिनट, पकड़ लिया इसे। देख लिया जनाब आपने कैसे इसे रिकवर किया। केज लाओ भाई, इसे केज में डालें यार। चौंज वड्डे का ध्यान ना। रुकना पड़ता। छाड़ दे छाड़ दे छाड़ दे छाड़ दे आई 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 ये देखो इसे कैसे पकड़ रहा है। सुन जा मर दे। अरे अपना ही तो मेरा भाई देख लिया जनाब, हमने कर लिया इसे रिकवर माशाल्लाह से। कंडीशन चेक करें इस खबीस की। ये दूसरे तीसरे दिन से जनाब ऐसा ही रिस्पांस दे रहा है, कुछ अलग ही। कोई बात नहीं, इंशाल्लाह हो जाएगा। ओके जी, फिर अल्लाह हाफिज। इंशाल्लाह दोस्तों नई वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। और अभी तक जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज।